गलत जगह चले गए थे। दो मेरे को रास्ता पता था, बट स्टिल वी टुक अ रॉन्ग लेफ्ट एंड नाउ वी आर इन द पार्किंग ऑफ बर्ड पार्क। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज मैं आई हूँ अपनी फैमिली के साथ घूमने बर्ड पार्क। से हेलो, हाय। और लास्ट टाइम जब मैंने व्लॉग शूट किया था तो मेरी शक्ल देखने लायक ऐसा नहीं है, मेरे यहाँ पे कुछ हो गया था और अब नाउ इट्स फाइन। तो आई थिंक ये देखने लायक है, तो मैं आज बिना मुंह पे हाथ लगाए व्लॉग करूँगी। सो या वी आर एट बर्ड पार्क इन चंडीगढ़, और मैं यहाँ पे न्यू ईयर पे आई थी। अगर आपको याद होगा, मैंने डाला था न्यू ईयर पे पोपट हो गया, पहले ही दिन, साल के पहले दिन ही पोपट हो गया। और आज देखते हैं अंदर जाके, क्योंकि यहाँ पे भीड़ बहुत ज़्यादा लग रही है मुझे। एंड से हेलो मम्मा, मुंह से भी बोलना होता है, हाथ क्या हिला रही हो? बोले हेलो गाइस। हेलो गाइस। ढंग से बोलो। सो या फोन गिर गया मेरा दूसरा। सो यहाँ मिलते हैं अंदर जाके। यहाँ से थोड़ा सा डिस्टेंस। क्या? अबे ये देख सीधी। थोड़ा सा पक्का एरिया बनाना चाहिए था, इतना कीचड़ हो रखा है यार। और मैं आई हूँ फ्लैट्स डाल के, मतलब ऐसे ओपन फ्लैट्स डाल के। एंड ही इज वेयरिंग हिज स्लीपर्स। क्या बोलूँगी मैं? दिस इज हाउ द पार्क लुक्स लाइक। सोनल, माई मम्मा इज ऑल्सो लाइक आस्किंग मी सेम क्वेश्चन, जैसे हमने एक दूसरे को पूछा था कि यार यहाँ पे फ्री में है क्या एंट्री? क्योंकि अभी स्टार्टिंग में गाइज ये वहम हो जाता है लोगों को, यहाँ पे कोई फ्री एंट्री नहीं है, आगे जाके टिकट लगेगी। अभी थोड़ा सा वे वॉक करके जाना पड़ता है और उसके बाद आगे जाके धमाका होता है। गाइस आज मम्मी जी ने नहीं देखी। सो आगे, वाओ लुक एट दिस फ्लावर, कितना ब्यूटीफुल है यार। हेलो, ड्रोन में आज बाय कर लूं, पर मेरे को बाय नहीं करना। फैमिली पागल हो गई है। यहाँ कुछ नहीं है, वहाँ कोई रास्ता। ग्रह क्या करना है ग्रह का? ये नवग्रह वाटिका घूम रहे हैं, पागल हो गया यार। आगे चलो, भीड़ हो जाएगी टिकट की लाइन में। आजा तू और मैं चलते विशाल। यहाँ है टिकट काउंटर। तो मैंने टिकट ले ली है। गाइस आज से मैंने मनीषा रावत का चैनल टेक ओवर कर लिया है। उनके बस है नहीं चैनल चलाना, तो आज से हम आपको दिखाएंगे सारे के सारे टूर। जो भी व्लॉग आएगा हमारी साइड से आएगा, हम दोनों की साइड से आएगा। और ये हमारे साथ एक बंदे और हैं, हम आपको दिखा नहीं सकते क्योंकि इसमें बैक कैमरा का ऑप्शन हमें पता नहीं है। सो नया लिया आईफोन, तो इसलिए थोड़ी दिक्कत है। हमारा चैनल बहुत ही ज़्यादा ग्रो करेगा इस बर्ड सेंचुरी को देख के। और हमारे साथ एक वीवीआईपी पर्सन, बहुत अमीर है, हमारे मैनेजर हैं। ये हमारे गाइड है। गोल्ड कह सकते हैं, इनके पास एक सोने की खान है पूरी। ये इनका साइन है। हाय हाय। Wow, God, how beautiful this is. God, so pretty. हम चिड़ियाघर से यही सब देख के आए हैं। ये क्या कर रहे हैं? अपने पंख झाड़ रहे हैं। तेरे को डांस दिखा रहे हैं। क्या व्लॉग बनाया है? सो हमने अभी डक्स देखे और अब हम आगे जा रहे हैं और बर्ड्स देखने। और कौन से यार, यहाँ पे ब्यूटी बहुत, मतलब ये जो गार्डनिंग की हुई है ना, ये बहुत अच्छी की हुई है। What is this? मैं कर सकता हूँ? No, don't laugh. जो वे बनाया हुआ है बहुत ही ब्यूटीफुल वे है यार। ओह गॉड, ये देखो झरना। We are going to see wood duck. There she is.
इनके बेबीज भी हैं। सेम बर्ड पार्क की तरह, वो मैं कह रही बर्ड पार्क, सेम जू की तरह बनाया हुआ है इन्होंने। तो ये वुडन का पुल अच्छा बनाया हुआ है बहुत। अब हम ब्लैक स्वान को देखेंगे, कहाँ है वो, है ही नहीं। इतनी दूर की बनाया है, ये फोटो कैसे खींचेंगे। नो डाउट आज वेदर अच्छा है बट गर्मी तो है, गर्मी है, सूरज नहीं है पर गर्मी है, गर्मी है, गर्मी है गाइस, पसीने आ रहे हैं। फोटो खींचो। गाइस अगेन दूसरी बार टिकट चेकिंग हो रही है और मैं स्टार्टिंग हो रही थी, ला कोई है ही नहीं टिकट लेने की होती। दिस वे नाउ जो असली बर्ड्स हैं वो देखने को मिलेंगे। ओ वाओ, मेरी मम्मा को देखो, मेरा पर्स थाम के घूम रही है। इसमें थोड़ी रखना। यार सब हैं हम, पापा को छोड़ के, विशाल। आई जस्ट डोंट वांट टू डिस्टर्ब यू गाइस, अपनी आवाज़ इस ब्लॉग में लाके इनकी आवाज़ को सुनो। हमारी लैंग्वेज में इन्हें कोरिया बोलते हैं, जो कि मेरी मम्मी पीछे से बोल रही है। एंड फॉर अस दीज आर रेनबो बर्ड्स। देख रही है, मेरे भाई को देख रही है, कैसे पसंद आ गया है। माय गॉड, एंड वी आर आउट। बस इतना ही था बर्ड पार्क, बहुत छोटा बनाया है, बहुत छोटा बट बहुत अमेजिंग, मस्ट विजिट एटलीस्ट वन टाइम। और चंडीगढ़ वाले फाइनली एक और प्लेस खुल चुके हैं यहाँ पे अपने गेस्ट को एक्सप्लोर कराने के लिए। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो गाइस, थैंक्स फॉर विजिट। यहाँ पे खाने पीने का बना हुआ है कुछ, यू कैन हैव समथिंग। बट सो गाइस हमने बर्ड पार्क घूम लिया एंड इट वाज ग्रेट, अच्छा बना हुआ है। और लोगों के बच्चे गुम होते हैं, हमारी मम्मी गुम हो गई है, हम आगे आगे आगे, मम्मी पीछे रह गई। हेलो, ज्यादा एजुकेटेड बच्चे होने का फायदा, ज्यादा एजुकेटेड बच्चे होने का फायदा नहीं। हमारी मम्मी घूम चुकी है और उसका बेटा देखो, उसको कुछ नहीं है। माँ घूम गई, बेटा घर जा रहा है, कहता अच्छा घूमगी। तू क्या करती है फोन कर करके। फाइनली द लेडीज हियर, घूम हो गई थी, यही जो येलो चुन्नी ओढ़ के आ रही है, दैट इज my mommy and hanging my purse, so beautifully carrying she is. हम तो forever chocobar वाले हैं। लगून icy blue. That's all for today's video. अब हम जा रहे हैं घर और मिलते हैं अपने कजन से। Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, like and ग्रे कर देना। Oh God! और बेल आइकन कौन बोलेगा? बेल आइकन कौन बोलेगा? उस पर ऑल कर देना।